જમ્મુ અને કાશ્મીરમાં છેલ્લા ઘણા દિવસોથી વરસાદ પડી રહ્યો છે. રવિવારે સવારે રામબન જિલ્લાના સેરીબાગના વિસ્તારમાં વરસાદ પછી વાદળ ફાટવાથી ત્રણ લોકોના મોત થયા હતા. પોલીસે લગભગ 100 લોકોને બચાવ્યા. સૂત્રોના જણાવ્યા મુજબ જમ્મુ અને કાશ્મીરમાં વાદળ ફાટવાના કારણે અચાનક પૂર આવ્યું હતું. પર્વત પરથી કાટમાળ ગામ તરફ આવ્યું જે ઘણા ઘરોમાં જતો રહ્યો. હાલમાં બચાવ કામગીરી ચાલુ છે. બીજી તરફ રામબન જિલ્લાના બનીહાલ વિસ્તારમાં ઘણી જગ્યાએ ભૂસ્ખલનની ઘટનાઓ બની છે. આ કારણે જમ્મુ શ્રીનગર રાષ્ટ્રીય ધોરીમાર્ગ બંધ થઈ ગયો છે વાહન ફસાયેલા છે રામબન જિલ્લામાં ચેનાબ નદી પાસે આવેલા ધર્મકુંડ ગામમાં ભૂસ્ખલન થયું છે દસ ઘર સંપૂર્ણપણે ક્ષતિગ્રસ્ત થયા છે પચીસ થી ત્રીસ ઘરને પણ નુકસાન થયું છે ધર્મકુંડ પોલીસે લગભગ નેવ થી સો લોકોને સુરક્ષિત રીતે બચાવ્યા आ, आज आज मान लो रात से लेके अभी तक कुछ नहीं इसकी तो अभी कोई कन्फर्म नहीं हो रहा है इन्फॉर्मेशन कब तक हो सकता मतलब और यहाँ पे हमारे पास सर कुछ व्यवस्था नहीं है ना खाने पीने की और ना ही हमारे पास कोई राशन पानी है ना ही गैस सिलेंडर है हमारे पास सर इसका तो हिसाब कोई नहीं है देखो दस बारह किलोमीटर के अंदर गाड़ी खड़ी है और दोनों डबल लाइन में फूलें मतलब इससे आप हिसाब लगा लो कौन सी कितनी गाड़ी हो सकती है तीन चार हज़ार गाड़ी तो होगी कम से कम भी अगर तो उससे तो यही मैसेज रहेगा सर देखो इस ऐसे मौसम पे तो ऐसी अगर मान लो आप देखकर मतलब घर से निकलना चाहिए अभी घर पे आप हो तो बिल्कुल सेफ हो और जैसे आओगे तो जैसे न्यूज़ रिपोर्टर कोई भी है तो जैसे एन एच कोई भी दे रहा है आपको तो उसकी बात सुनकर ही आए मतलब रात को कार्रवाई छोड़ी थी तो समथिंग यही कोई एक बजे के बाद आगे उसको स्लाइड आई है पत्थर आए हैं तो रास्ता बंद है हम टनल के बीच फंसे हुए हैं इधर ना कोई खाने का है ना कोई चाय पानी कुछ भी नहीं है काफ़ी परेशान है हम लोग अभी कोई कन्फर्म नहीं है स्लाइड बहुत ज़्यादा आई हुई है बता रहे हैं कि कल तक भी हो सकता है कन्फर्म कोई नहीं है अभी कोई अपडेट नहीं आ रही है हमारे पास कैंटीन रही है बड़ा एडवाइजरी इशू कर दी गई थी वैदर्स के रिलेटेड कि कोई वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से बारिशें वगैरह थंडर स्ट्राम्स वगैरह हेल स्ट्राम्स वगैरह होने हैं तो उसका जो उगर रूप है वो रात को देखने को मिला फिलहाल कल तक ट्रैफिक सुबह साढ़े तीन बजे तक ट्रैफिक ठीक ठाक चल रहा था हम चेक कर रहे थे तो उसके बाद एकदम बारिश का जोर हुआ और शहरी में लैंड स्लाइड हुई मड्स स्लाइड्स हुए काफ़ी उसकी वजह से ट्रैफिक सारा जैसे पता चला है कि टेंकर्स दो अभी दो तीन नीचे आ गए थे तो शुक्र है भगवान का कि किसी की जान को कुछ नहीं हुआ हादसा कोई नहीं हुआ लेकिन ट्रैफिक वहाँ फंस गया था उसकी वजह से कल जो ट्रैफिक हमारा था वो डाउन की तरफ ही जा रहा था बड़ी एच का ऐसे तो ट्रैफिक दोनों तरफ से चल रहा था लेकिन एच डाउन की तरफ छोड़ी हुई थी तो उसकी वजह से फिर हमने काजी में का ट्रैफिक एच को रुकवा दिया तो अभी जो मैं एज ए डी एस पी रामसू बनहाल के बीच में हमारे पास किश्तवाड़ी पत्थर से लेके कर चम्बू तक 300 सौ खड़ी है बाकी एल कोई भी नहीं है वो तो वापस हमने भेज दी है तो मेरी लोगों से यही एडवाइस है कि जब तक रास्ता क्लियरेंस ना हो घर उसे